अस्सलामुअलैकुम जनाब। आज का व्लॉग होने वाला बड़ा ही मज़े का और बेहतरीन किस्म का, क्योंकि आज का जो एक्सपीरियंस है वो ना मैंने आज तक कभी किया है और ना आपने कभी किया होगा। और आप लोगों को भी सजेस्ट करूंगा, अगर आपको ऐसा शौक है गाड़ियों का और बेहतरीन सी फास्ट एंड फ्यूरियस गाड़ियों का शौक है तो आप देखिएगा। अब फास्ट एंड फ्यूरियस तो मैंने बता दिया है, बाकी का व्लॉग आपको दिखाता हूँ मैं अभी आगे। ये एक्सपीरियंस करने जा रहा हूँ जी मैं अब, जो मैंने आपको दिखाई हल्की सी हल्की, और देखते हैं। कोशिश करूँगा कि वीडियो में इसको कवर कर सकूँ, और अगर तो मौका मिला तो ठीक है, नहीं तो फिर आपको बाहर से मैं थोड़ी सी जल के दिखाऊँगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ जनाब, निकलो और अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करो। जी जनाब, मैं आ गया उस कार के अंदर। काफ़ी नर्वस हूँ और क्योंकि 10 साल हो गए गाड़ी चलाते हुए, पर यह है कि काफ़ी स्पीड तक आ रही है। चलो चला के देखते हैं, आपको दिखाता हूँ कौन सी गाड़ी। ये है जी कार और हम है जिस गाड़ी के अंदर। आप चला के देखते एक्सपीरियंस करते हैं। गाड़ी के अंदर जनाब लें जी, परफेक्ट। ये है जी स्पीड कार एंड रेडी है एक्सपीरियंस के लिए। जी अभी मेरी गाड़ी है अच्छा। Handle underneath your seat to move backwards and forwards, then seat belts there. Okay, I'm going to go get him around the other side. परफेक्ट है, थैंक यू। ये है जी मेरी तीसरी गाड़ी, एक और गाड़ी इसके बाद वो भी दिखाते हैं आपको। लेट्स जस्ट ट्राई, इस पे देखते हैं कैसा मज़ा आता है। Good. Less. Yep. Yeah, that's good there. Just like that. Turn it in towards the cone on the right hand side. To the left. Into the left again. Onto the brakes. Turn it in. It's with race on it, Sorry? with the accelerator on, or when we turn? No, no accelerator when you turn. Alright. Okay, so breathe and keep going. Off the power onto the brakes. A little bit slower, slower. Good. Turn it in. Round to the left. Good. A little bit of power, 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 power. Off the belt onto the brakes, very good. अभी जी जनाब ये वाली चढ़ाई मैंने, ठीक है, तो बहुत ही कमाल की बात है। स्पीड से गाड़ियाँ छट्टे टाड़ हो जाते हैं, बंदे के मुंह पे आ जाते हैं सारे कुछ। और पर यह कि मज़ा बड़ा आ रहा है। अगली गाड़ी देखते हैं कौन सी आती है, या तो मर्सिडीज़ होगी या फिर कोई और हो सकती है। वेट कर रहे हैं और ये कैमरे कैमरे लगे हुए हैं। लेट्स सी, ये गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं यहाँ पे। मेगा शौक है
पर यह है कि देखिए अगर आप आ रहे हैं आप और कमा रहे हैं तो अपनी ज़ात में भी लगाएं, क्योंकि ये ज़िंदगी में शायद आपने एक बार ही करना होगा, ठीक है, और दोबारा शायद आपको चांस ना मिले या दोबारा शायद आप ना करें, पर एक बार अपनी लाइफ में इसका एक्सपीरियंस लाजमी करें। और ये लंदन में है, लंदन के पास है, लंदन के अंदर नहीं है और ना बाहर है, बिल्कुल हटफोर्ड शाइड वाला एरिया है वहाँ पे यार। आपको मौका मिले तो ज़रूर आपने एक्सपीरियंस करना है। ये है जी अपनी आखिरी गाड़ी जो कि खुद ड्राइव करनी है, पोर्शे। 2 minutes. गाड़ी में फोर्थ वन है जी पोर्शे। Yeah, all good? Yeah. Perfect. Right, when you're ready. ये था जी आज का ड्राइविंग एक्सपीरियंस, और ये वाला ब्लॉग करते हैं ख़त्म यहाँ पे। और अगला एक्सपीरियंस में आपको कुछ और दिखाएंगे, कुछ और मज़े की चीज़ें दिखाएंगे, जंप करना जहाज़ से, हेलीकॉप्टर का एक्सपीरियंस, ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस करेंगे। अभी तक के लिए आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट व्लॉग जो होगा वो और मज़े का होगा, बहुत सारे व्लॉग आपको दिखाने हैं भी मैंने, और बहुत सारे एक्सपीरियंसेस करवाने हैं आपको। सो एंड इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।